एक अजीब सी फैमिली है। पापा हल्कू, माँ मलकू, बेटा कलकू और बोलता हुआ पालतू तोता बल्कू। एक दिन हल्कू अचानक यूट्यूबर बनने का फैसला करते हैं। कैमरा ऑन होते ही बल्कू मजाक उड़ाने लगता है। माँ किचन से ट्रेंडिंग रेसिपी की रील बनाती है, जबकि कलकू ऑनलाइन क्लास में मीम्स शेयर कर रहा होता है। तभी बिजली चली जाती है और सब अंधेरे में फंस जाते हैं। बल्कू टॉर्च लेकर न्यूज़ एंकर बन जाता है। अंत में पड़ोसी ताली बजाते हैं, क्योंकि गलती से सब लाइव हो चुका था।